यहाँ मैं कर रही हूँ नाश्ते की तैयारी और अभी तक ये लोग सोकर नहीं उठे हैं। जिस दिन जाना होता है ना कहीं तो उस दिन तो इतनी नींद आती है कि बस। और यही आज यहाँ भी हो रहा है, बच्चे सोए जा रहे हैं, उठ ही नहीं रहे हैं यहाँ पर कि जल्दी से तैयार होना है। फिर यहाँ नाश्ता मैंने रेडी कर लिया है, पराठे तैयार हो रहे हैं और हम जा रहे हैं कहाँ, हम जा रहे हैं पिकनिक पर। तो यहाँ मैं सादी बिरयानी बनाऊँगी आज और यखनी रेडी कर ली है, यहाँ रायता भी रेडी कर लिया, चटनी भी रेडी है और ये है इसका झोल का मसाला वो भी रेडी है। बस दम देना है, तो नाश्ते से फ्री होने के बाद मैं दम दूंगी और मैं दिखाती हूँ कि आयशा क्या कर रही है। ये देखें, आयशा यहाँ सो रही है मज़े से, वैसे ही उठ जाती हैं। आयशा, मैंने कहा उठो तो कह रही मामी अभी उठती हूँ, मामी अभी उठती हूँ। चलो आयशा बहुत हो गई, उठ जाओ, सब देख रहे हैं आपको। आयशा, उठती हूँ नहीं, उठो उठो उठो, उठती हूँ बस, उठ जाओ, तो सब देख रहे हैं आपको, व्लॉग में देख रहे हैं सब। आयशा सुबह हो गई? नहीं है, इतनी देर में उठी हो आज? वैसे उठ के बैठ, सुबह नहीं हुई, ब्रश करने में देर कर रही थी, मुंह धोने में इतनी देर कर रही थी। अब जल्दी से नाश्ता तो कर लो। क्या खाओगी? चाय पराठा है? अयान तुम बताओ। ओए होए, घूमने जा रहे हैं आज तो पिकनिक। आयशा कब से जिद कर रही थी भाई मैं आऊंगी तो हम लोग चलेंगे, और यहाँ नाश्ता हो रहा है। चलें जी, तो अब करते हैं हम नाश्ता और नाश्ते के बाद फ्री होकर फिर हम जाने की तैयारी करेंगे और आपसे फिर मिलेंगे। यानी मैं दम दे रही हूँ, बस रेडी हो गई हैं सारी चीज़ें, बर्तन वगैरह सब धो लिए हैं मैंने, जल्दी जल्दी सारे काम निपटा लिए हैं। अब जल्दी से बस बिरयानी भी दम देने के बाद कि बर्तन वगैरह से फ्री हो जाऊंगी और फिर रेडी हो जाऊंगी इंशाल्लाह। फाइनली अल्हम्दुलिल्लाह सारे काम कंप्लीट कर लिए हैं, सफाई भी हो गई है और यहाँ बिरयानी में दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मज़ेदार सी बिरयानी यहाँ मैंने तो अभी दम दे चुकी हूँ मैं इसे, और इसे कवर कर देती हूँ। इसे लेकर जाएंगे हम गरम गरम वहाँ। हाँ, और तो कर देती है चूल्हा साफ़ कर तो दिया, अभी पानी गिर गया, अभी साफ़ करती हूँ। और आयशा आप कब रेडी होंगी? हम होने वाले, बस हो गई। ले क्या करें भाई? आए है, क्या करें भाई। अब आयशा भी रेडी होंगी, अच्छे अच्छे कपड़े पहनेंगी हैं भाई, और फिर हम आपको तैयार होकर हम दिखाएंगे। अल्लाह, आयशा तो रेडी हो गई है। आयशा अंदर आओ जरा, चलो भाई आयशा अपने बाल तो दिखाओ। और हमारी आज लाइट चली गई है, लोड शेडिंग हो रही है यहाँ पे, बहुत गर्मी। पापा भी रेडी हैं, अयान भी रेडी है, हम लोग गाड़ी का वेट कर रहे हैं। और गाड़ी अभी तक आई नहीं, 2 नंबर पे खड़ी हुई है। 2 नंबर तक करीब थी, आप लोग को बस अभी आने वाली है गाड़ी, फिर हम लोग जाएंगे। बल्कि आ गई, वो देखें वो आ रही, हाईरूफ आ रही है हमारी। हाँ भाई, ला लो। आ रहे हैं। और यहाँ सामान सारा रेडी कर लिया है, देखें बिरयानी भी, पानी भी, सारी चीज़ें भी सब रेडी हैं, हम सब भी रेडी हैं। चलो भाई चलें, गाड़ी में बैठ गए हैं और अम्मी भी जा रही है हमारे साथ। अलवीना पसीने से बुरा हाल हो रहा है, पसीने पसीने, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है। सामान हमने एडजस्ट कर लिया, यहाँ खुद भी एडजस्ट हो गए हैं। चलो आयशा, इंतज़ार ख़त्म हुआ फाइनली आपका, जो आप कह रही थी इतने दिनों से। आयशा इतनी प्यारी लग रही है। और आप लोगों को शायद याद हो, ये मैंने अपने व्लॉग में दिखाया था, ये पिछले साल सूट दिया था इनको ईद पे, जो अब आया जाके उनके सही आयशा के, वहाँ पे जाके मैं आपको दिखाऊंगी आयशा को सही से। देखिए कितनी तपती हुई धूप हो रही है, कड़क कड़क धूप हो रही है। और यहाँ हमने सारा सामान अपना रखा है, बिरयानी वगैरह रखी है। कैसा लग रहा है ज़बरदस्ती जाने में? हाँ, तुम जाया करो, अच्छा लगता है। जाओ, नेचर में तो जाओगी कम से कम। तो मैंने बोला अम्मी का ख्याल रखो। हाँ, लेकिन ये ना डर तो लगता है, लेकिन ये है कि भाई आना जाना भी चाहिए थोड़ा सा, भी करना थोड़ा हम सबके साथ में, और जाना क्या अपने बच्चों के साथ खुश होना चाहती हूँ। और अच्छी बात, ये बात पीछे तो देखो, चलो भाई सीवीओ आ गए। ऐसा लग रहा है ठंडी चीज है, लगता है इसके पीछे कोई दुनिया ही नहीं है। हाँ, कितने लोग आए।
यहाँ अपने पॉइंट पर। इतनी धूप हो रही है, जल्दी आ चुके हैं। नहीं उधर पहले अब, लेकिन सोच रहे हैं कि कुछ खा पी लें, उसके बाद फिर आगे जाएं। फिर चंकी मंकी भी जाएंगे और आपको दिखाएंगे। ये अंकल आ गए, पता नहीं क्या बीन बजाते हुए। सबीन वो बताए बहुत धूप हो रही है अभी तो, लेकिन बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा व्यू है। आ रहे हैं अपना खाना पीना लेने के लिए कि पहले पेट पूजा कर लें और फिर उसके बाद जो है ना थोड़ा एंजॉय करेंगे। चलो भाई खाना निकाल लेते हैं। अंकल कहाँ चले गए? भूख लग रही है। ये एलवीना ने मैक्रोनी बनाई है और यहाँ बिरयानी ठंडी हो चुकी है। पापा जी यही कह रहे हैं तुम लोगों ने ठंडी बिरयानी कर दी। इतनी धूप में हम खाना एंजॉय कर रहे हैं अपना। पापा को बोलेंगे उल्टा। आयशा क्या खा रही हो? सादी बिरयानी। ये कौवे पता नहीं क्यों आ गए हमारे पास इतने सारे। पेट पूजा कर ली है अच्छे तरीके से और अब हम जा रहे हैं थोड़ा पानी में। इतना नहाएंगे तो नहीं, कपड़े वपड़े लेकर भी नहीं आए या नहाना भी नहीं है, बस थोड़ा सा जाके व्यू लेंगे। कि हमारे पास समंदर है। हाँ वाकई लोग दूर तो देखने आते हैं लेकिन कदर नहीं है समंदर रखने वाले। गंदगी करी हुई है वाकई। सीवरेज की लाइन छोड़ दी, इतना गंदा कर दिया है। तौबा तौबा। पहले तो फिर भी साफ तक ज़्यादा कर दिया। क्या हम भी लगाते हैं, हम भी लगाते तो क्यों नहीं, तो क्या लगा लेते। लेकिन चलें अभी हम यहाँ पे थोड़ा सा अपना टाइम स्पेंड करेंगे और फिर जाएंगे हम वहाँ पर चंकी मंकी जाएंगे, वहाँ झूले वूले झूलेंगे। सूरज इधर ही है, थोड़ा सा भी मौसम जो ना धूप बहुत हो रही है। आओ आयशा, आजा आजा, कुछ नहीं होगा। जबरदस्ती बुला लिया हमने अंदर, हम आ नहीं रहे थे वरना। भाई बच्चों के साथ एंजॉय तो करना पड़ता है, बच्चों के साथ बच्चा बनना पड़ता है, शामिल होना पड़ता है। सही बात है। बहुत धूप हो रही है, अभी तक धूप नहीं गई। आयशा मजा आ रहा है आयशा को? बहुत मजा आ रहा है। अच्छा लग रहा है ना? चलो भाई टंकी मंकी भी जाएंगे अभी। चलो चलो भागो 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 भागो, भागे पापा भागे पापा। आयशा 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 चल देख। हम कल्ली झील में पहुंचे हुए। करली झील नहीं है, सी व्यू में पहुंचे हुए। फिर इसके बाद हम चंकी मंकी जाएंगे शाम को। इतनी बड़ी बड़ी लहरें आ रही है। आपने आयशा से 1000 दफा सुन लिया होगा इसमें, कहाँ कहाँ जाएंगे हम, कहाँ कहाँ जाएंगे। बहुत जगह हम तो रुकने आए हुए, तो मजे करेंगे। एंजॉय तो होता है ना। हाँ एंजॉय एंजॉय नहीं होएगा तो हम कहीं के नहीं मजा करेंगे। फिर चंकी मंकी में जाकर फिर और मजा करेंगे। अभी तो चंकी मंकी इधर ही है, सीढ़ियों के बराबर में। हाँ, वो रहा देखते हुए गए, वो रहा वहाँ पर, वो रहा और फिर हम आपको वहाँ पर पहुँच कर दिखाएंगे। अल्लाह हाफ़िज़। क्या कर रहे हैं बैठ के? चाय पी रहे हैं। चाय पी रहे हैं। तो वैसे कैसी है चाय? अच्छी है। चाय बेहतरीन दूध पत्ती की। कैसे बताऊँ चाय के? हाँ 8 कितने? रुपए की चाय। पापा ने पी ली चाय? हाँ हम तो चाय के व्यापारी हैं लेकिन आज खरीद के पी रहे हैं। आयशा अब कहाँ जाना है? चलो भाई चंकी मंकी चलो। शुक्र थोड़ा गर्मी भी कम हुई और धूप भी बहुत, वरना धूप बहुत गर्मी हो रही थी। ऐसे कर रही थी आयशा। फाइनली हम चंकी मंकी आ चुके हैं। कार्ड बनवा लिया है हमने, अब इस वाले में झूले में बैठेंगे। ओह वाओ, इतना ऊपर जाएगा ये। चलो सही है। कौन सा झूला झूलोगी? कौन सा झूलोगी? ये झूलोगी? ये वाला भी अच्छा लग रहा है, ये वाला भी।
चल तुम्हें मैंने जूम करके लिया है। आप भी जा रहे हैं? हाँ जी। चलो बैठो जाके। यहाँ शोर हो रहा है बहुत ज़्यादा, मेरी आवाज़ भी नहीं आ रही होगी शायद आप लोगों को। और यहाँ हम नीचे आए हैं, यहाँ पापा बैठे हैं नान के साथ। सारा भी खेल दी, सारा बच्चों के साथ बच्ची बन गई। अम्मी की फेवरेट। अम्मी की फेवरेट। अम्मी ने सामान पकड़ा है ना इधर ढेर सारा। अम्मी की कैंडी फ्री। चलो भाई अल्लाह हाफिज करो सब। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। चलो भाई, चलो भाई आयशा आप भी आ जाओ। अल्लाह हाफिज। अल्लाह हाफिज। हाँ जी घर चले, अब तो बहुत थक गए भाई घूम घूम के। बच्चों ने जो है ना आज बहुत इंजॉय किया है, वाकई बहुत मज़ा आया। और बच्चों की खुशियों में शामिल होके मुझे भी बहुत अच्छा लगा। फिर मिलेंगे अच्छे से व्लॉग में, किसी अच्छी सी रेसिपी के साथ भी मिलेंगे इंशाल्लाह। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और हमें दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़। ओके।